टुडे आई ऑर्डर्ड फ्रॉम फासोस। मैंने यहाँ से मंगाया एग चीज़ चिकन सॉसेज wrap। आई रियली लाइक द पैकेजिंग, सिंपल एंड क्लीन पैकेजिंग है। और साथ में इसमें मिला है पेरी पेरी मसाला जो मैंने wrap के ऊपर डाला था वाइल ईटिंग। आई डोंट नो हाउ यू गाइज ईट इट। सो दिस इज़ हाउ इट लुक्ड एंड टू टेस्ट रियली गुड। बहुत अच्छा टेस्ट था उसका।